पठाण या युवकाने मानसिक त्रासामुळे आत्महत्या धक्कादायक घटना समोर आली आहे या प्रकरणी दोषींवर कठोर कायदेशीर कारवाई करण्यात यावी अशी मागणी लातूर शहर जिल्हा काँग्रेसने केली आहे काँग्रेसच्या शिष्टमंडळाने पोलीस अधीक्षक सोमय मुंडे यांना निवेदन सादर केले आहे संविधान चौकाजवळील पाण्याच्या टाकीशेजारी शेजारी अमीर पठाण याला अज्ञात व्यक्तीकडून मारहाण करण्यात आली त्याच्या धर्मावरून अपमानित करण्यात आलं तू पाकिस्तानातून आलास का असे विचारून मानसिक छळ करण्यात आला एवढंच नाही तर या मारहाणीचं चित्रीकरण करून सोशल मीडियावर व्हायरल करण्याची धमकी दिली या सातत्याच्या त्रासामुळे अमीर पठाण यांनी आत्महत्या केली असून यावरून संतप्त झालेल्या काँग्रेसने मंगळवारी सहा मे रोजी पोलीस अधीक्षक कार्यालयात जाऊन निवेदन सादर केले दोषींवर तात्काळ आणि कठोर कारवाईची मागणी करण्यात आली दिन शाम में उनकी वाइफ को लाने उस्मानाबाद से उनकी वाइफ आ रहे थे तो उन्होंने अपने सिग्नल के पास इसके पानी टागे के पास लाने के लिए गए थे लेकिन आने से पहले जब वहाँ से आ रहे थे वो तो एक किया की गाड़ी थी उसने उसको क्रॉस किया थोड़ा सा तो फिर उसने बताया कि थोड़ा सा पीछे हो जाओ तो उसने बोला कि तू पीछे हो यानी कि दोनों की वहाँ तो फिर उसने क्या किया वो किया वाली ने उनको हाथ करके बुलाया बुलाने के बाद फिर वो उसके पास चला गया वहाँ पे जाने के बाद दोनों के बात हो गए दोनों की बात होने के बाद फिर जो है उस किया वाले ने उसको नीचे उतर कर गच्ची पकड़ा गच्छी पकड़ के फिर दोनों के हाथापाई हो गए वीडियो के अंदर क्लियर दिख रहा नहीं है, लेकिन उस बच्चे जो हमारा साला है आमिर उसके हाथ दिख रहे हैं सिर्फ मार रहे थे उसको तो उसके बाद उसने जो है उसको ज़ात के ऊपर गाली दिया माँ बहन किया उसके अवगर जगह पकड़ा और जो है उसको धमकी दी और मारने की धमकी दी उसको कि भाई तुझे लांडा है ऐसा है वैसा उसको गलत अल्फाज के अंदर उसको ये किया भाई तुम पाकिस्तान से ये किया यानी कि उसको ज़ात पूछा उसकी पैंट खींचकर उसकी वीडियो शूटिंग कर रहा था वीडियो शूटिंग करके उसने जो है सोशल मीडिया पर डालूंगा यानी तुझे पूरा एक्सपोज करूँगा ऐसे उसने धमकी दिया तो वहाँ से धमकी दी लोग बहुत सारे वहाँ जमा थे लेकिन किसी ने उसके ऊपर आवाज़ नहीं उठाई सब देखते रह गए क्या किया उसने उसने वहाँ से फिर क्रॉस करने के बाद वो अपने वाइफ को लेकर घर चले गया लेकिन वो टेंशन में था और उसका उस चीज़ का उसको इतना सदमा पहुँचा घर पे आके बताया भी उसने कि भाई ऐसे मेरे साथ ये हादसा हुआ है लेकिन घर के लोग उतना थोड़ा सा ये नहीं थे तो जिसकी वजह से फिर उसने जो है बार बार बोलने के बाद उस डिप्रेशन में चला गया डिप्रेशन में जाने के बाद फिर उसने और ये घर वालों को बोल रहा था कि भाई मुझे बंदे ने ऐसा ऐसा टॉर्चर किया है जिसकी वजह से मैं फांसी लेके मरने वाला हूँ और मेरे मरने के बाद उसका नाम डालो बोल के उसने ऐसा बोल के गया उसके बाद वो उस डिप्रेशन में चला गया फिर घर वाले कुछ प्रोग्राम के लिए गए थे वोली में के वो उसने बोला कि भाई मैं भी आ रहा हूँ रुको यानी कि मैं नहीं आऊँगा आप चले जाओ फिर सब घर वाले जाने के बाद उसने जो है अकेले में अकेले रहकर भी जो उसने जो उसको टेंशन था जो बार बार उसको खाया जा रहा था उस टेंशन की वजह से जो है उसने डिप्रेशन में जाके अपने आप को आत्महत्या कर लिया क्या मांगा है आपकी बस इंसाफ चाहिए क्योंकि वो गुना दाखिल किया एक छोटी बच्ची है उसकी डेढ़ साल की अब उनका क्या होगा आगे उसकी बीवी गाड़ी है आमिर पठान है उनका नाम मेरा नाम हाफिज मुजम्मिल पटेल परवा रात्रि लातूर शहरामध्ये संविधान चौका आहेत अमीर पठाण नावाच्या युवकाला काही अज्ञात व्यक्तींनी मारहाण केली शिवीगाळ केली जातीवाचक शिवीगाळ करून तू पाकिस्तानमधून आला आहे की काश्मीरमधून आला आहे अशा प्रकारचे मानहानीकारक प्रश्न त्याला विचारले आणि मारहाणीचे त्याची व्हिडिओ चित्रीकरण केलं आणि त्याला वरून धमकी दिली की मी तुझं हे जे व्हिडिओ आहेत ते समाजमाध्यमावरती प्रसारित करी या तणावाखाली येऊन त्या तरुणाने आत्महत्या केली खरं म्हणजे लातूर हे शांत आणि सर्व धर्मीय समभावांना एकमेकांना सोबत घेऊन जाणारं शहर आहे आणि हा सलोखा कुठेतरी अशा घटनामुळे धोक्यात आला आहे त्यामुळं मी आज लातूर शहर जिल्हा काँग्रेस कमिटीच्या वतीने या घटनेचं तीव्र निषेध व्यक्त करतो आज आम्ही मान्य एस पी साहेबांना भेटून या घटनेबद्दल जे कोणी दोषी आहेत त्यांच्याविरुद्ध कठोरात कठोर कारवाई करावी त्यांच्याविरुद्ध तात्काळ त्यांना अटक करावी असं निवेदन दिलं आहे मान्य अमित विलास देशमुख साहेबांनीसुद्धा या घटनेबद्दल तात्काळ कारवाई करावी अशी एस पी साहेबांना सूचना महाराष्ट्र न्यू ट्वेंटी फोरकरिता सलीम शेख लातूर